हमने आप लोगों के कहने के ऊपर मुफ्ती साहब की ऑफर कबूल की थी अब फिर मुफ्ती साहब ने क्लिप बाजी शुरू कर दी क्लीप क्लिप क्लिप करना शुरू कर दिया दोबारा से तुम ये करो तो वो करो अभी ताजा ताज़ा उनकी वीडियो अपलोड हुई है थोड़ी देर पहले उनसे मैं कह रहा हूँ कि मैं नहीं घबरा रहा मैं अलमान बात करने के लिए तैयार हूँ आप इंजीनियर को तैयार कर लेंगे जो चैलेंजेस उसने किए उस पर बात करो तो अब आप समझ जाना चाहिए कि कौन घबरा रहा है और कौन बहस के लिए तैयार है तो मैं दर्जनों दफ़ा ये बयान रिकॉर्ड करवा चुका हूँ अब इन्होंने भी इसरार किया तो इनके इसरारे रिकॉर्ड करवा रहा हूँ दोबारा जी जी कि मैं अलमुहन पर बात करने के लिए एग्री हूँ जी लेकिन इंजीनियर साहब के जवाब का इंतज़ार है टू द पॉइंट बात करें वो ये कहें कि मुबारक वो मुफ्ती साहब तैयार हो गए अलमोहनदमुन्नत पे बात करने के लिए कई दफ़ा उनका रिप्लाई आ चुका है तो इंजीनियर साहब ये कह दें कि मैं जो मैंने जो चैलेंजेस किए थे मैं भी उन पर उनको फेस करने के लिए तैयार हूँ और वो छोटे मोटे चैलेंजेस नहीं हज़रत माविया की बात उनका मकाम हमारी नजर में बहुत बुलंद है तो हजरत माविया का टॉपिक इसी तरह के बहुत सारे टॉपिक हैं तो वो उनके फॉलोवर्स को चाहिए कि वो इंजीनियर साहब को मजबूर करें कि भाई मुफ्ती साहब तो तैयार हैं तो आपने भी जब चैलेंजेस किए थे जाहिर इसलिए किए थे ना कि उसको फेस करेंगे आप तो क्यों नहीं फेस कर रहे तो क्लिपबाजियाँ छोड़ दें कभी तो मैं ऑनलाइन भी बातचीत करने के लिए आपसे तैयार हूँ लेकिन उसूली तौर पर पहली दफा जब मैं जहलम गया जो मेरा टाइम वेस्ट किया आपने और मेरा ठीक ठाक खर्चा हुआ मैं आपसे खर्चा नहीं मांगता मैं आपसे अपना वो टाइम नहीं मांगता लेकिन आपकी अखलाकी और शरणी जिम्मेदारी है कि आप एक माजरतनामा रिकॉर्ड करवाएं आपने जो ये कहा कि मैं ऑनलाइन मुनाजरे के लिए तैयार हूं तो आपके जो एटीट्यूड है ना और आपका जो स्टाइल है, है कि आप ऑनलाइन मुनाजरे के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है वजह उसकी है कि आप वही गड़बड़ दोबारा आपने शुरू कर दी जो फर्स्ट टाइम की थी जब जहलम आप मुझे बुला रहे थे तो मौजूद आपने अपनी मर्जी का बीच में डाल दिया क्या मोहनद की तीन अकीदों पर बात होगी भाई आप मौजूद अपनी मर्जी का क्यों डाल रहे हो आपने जो चैलेंजेस किए हैं आप उनको फेस करने के लिए तैयार क्यों नहीं हो रहे हो आप ये क्यों नहीं कह रहे कि अलोहन पर भी बात होगी और मैंने जो बड़े बड़े चैलेंजेस किए हैं मैं उनको भी ऑनलाइन फेस करने के लिए तैयार हूं ये जुमला आपके मुंह से निकलता क्यों बहुत सारे लोग जो अकलमंद हैं पढ़े लिखे हैं समझदार हैं उनके मुझे मैसेजेस आ रहे हैं व्हाट्सएप पे भी और वैसे भी बात कर रहे हैं और कमेंट्स में मैं पढ़ रहा हूं कि इन हालात में जब एक तरफ सैलाब से आधा आधाम डूबा हुआ है लोगों के घर तबाह हो गए मुल्क का दिवालियाँ निकल रहा है जो सियासी हालात हैं मीडिया पे देखें ना क्या तमाशा मिशा हुआ है इन मुश्किल हालात में लोग मुझे कह रहे हैं कि आप दोनों को क्या सूझी है कि एक दूसरे को अभी मुनाजे के चैलेंज कर रहे हैं और जो है वो ये डामे आप लोगों ने रचाए हुए हैं तो मैं इन लोगों की खदमत में ऐसा करना चाहता हूं कि देखें जो इतना करता है ना ाल वो मुझे पर्सनली इन हालात में खसूसन कोई मुद्देबाजी का शौक नहीं है तो आप इंजीनियर साहब को जरा काबू में करें कि वो ये चीजें छोड़ दें ऐसे मुतानाज बयान छोड़ दें कोई पॉजिटिव वे में काम करें ताकि उम्मत का कोई भला मुझे जीती कोई पर्सनली कोई शौक नहीं है खास तौर पर मेरा भी इशाला अभी सफर भी है सलाब सदरदान की मदद के लिए और और भी बहुत सारी हमारे दुनिया में गम है इसके अलावा भी तो इंजीनियर के फैंस को चाहिए वो अपने रूहानी वाले मोहतरम को समझाएं कि हजरत छोड़ दें ये बयाना और कोई और काम करें आप कोई और काम करें ताकि जो जो है ना ये मुल्क में फैल रही है और आपके खिलाफ एफआईआर भी कट चुकी है तो ये मुल्क में ना फैले इसके अलावा भी बहुत सारे काम है बनू बनू मैया मैया को छोड़ दें ने पता नहीं आपके साथ क्या किया है कुछ और काम करें आप कोई पॉजिटिव वे में काम करें ये थी लोग लोग तमाशे देखते हैं खुश होते हैं वो इन चीजों से जो आपकी हरकत है तो मेरा ख्याल हमारे स्टूडेंट्स को पता चल गया होगा कि ये भाग गया है मुझे खैर दो दिन पहले ही पता था ये एक भाई के पास गए हुए थे जो हमारे और उनके कॉमन दोस्त है नाम लिए बगैर तो उन्होंने मुझे बता दिया था कि ये नहीं आएगा आ, मुझे तो इसकी बातों से लग रहा है ये नहीं आएगा मैंने कहा इसके बड़े जिंदा या मुर्दा दोनों आके ना अल अलमोहनद पे बात कर सकते हैं ना इनके मामू जान के बारे में जो इन्होंने अकीदे क्लेम किए हुए हैं उनके ऊपर आके बात कर सकते हैं अब वो कभी और बात कर रहा है भाई तू सामने बैठ आगे हम भी अपने दराएाम की अदालत में रखते हैं एक एक अधीस रखते हैं तू अदीसें अगर तूने उसका जवाब देना है तो तू दे भाई तेरा राइट है ये फिर वो आने शुरू कर दिए भागने के इनशाला पीछा करेगी इनशा अभी इतवार को मैं मजीद तबीयत साफ कर दूंगा इन ये जो इन्होंने एफ आई आर कटवाई है वो तो अभी एक सब सी केस है वो कोर्ट और इधारे फैसला करेंगे लेकिन इनशा इनकी तबियत इतवार दिन में साफ करूंगा सही तरीके से इनशा तन को जो शौक चढ़ा हुआ है मामू मामू करते हैं

मोहम्मद बिन अबी बकर को किसने कतल किया बनू मैया ने अबी बकर को किसने कतल किया बनू मैया ने तो ताला को पता चल जाना चाहिए कि ये भगोड़ा कौन है मैंने उस वक्त जो बात की थी कि हमें इंतजामिया आड़े आती थी इसलिए नहीं बैठे अब वो मसला खत्म हो गया ऑनलाइन की वजह से चुके उन दिनों में ऑनलाइन नहीं आता था अब मैं ऑनलाइन आ रहा हूं तो ये मुफ्ती ने जो भी थोड़ी देर पहले यह वीडियो चढ़ाई है वाले दिन पच्चीस अगस्त है पच्चीस अगस्त को हाँ जी मैं इसलिए गुफ्तु साहब की वीडियो आ है। वैसे तो लोगों ने उधर ही कमेंट्स करने शुरू कर दिए टू एट वन टू इनकी मौत बनी हुई है हर वीडियो के नीचे टू एट वन टू लोग लिख रहे हैं और तुम लोग इतना चीखते हो तुम्हारे जिंदा मुर्दा सारों को बुलाओ अल्लाह के बंदो ठीक है जितनी करामत की पैदावार है हैलिया अल्लाह देवबंद के और हदीस के उनको बुलाओ और उन्हें कहो कि अल्लाह के बंदो ये इनके बयान करो हदीसे बयान करो भागते क्यों हो तो ये तो तुम्हें हॉन्ट करेंगी इनशाला तो ये देखे भाग गया मैंने आप इनशा अपने स्टूडेंट भेजने रहे हैं वहां इसकी मस्जिद में और लाइव सेशन करें आ सामने भाई क्यों भागता है आगे ताकि उस्मानी साहब को ले आ यार साजिद मीर साहब को ले आ और जितने हैं मुफ्ती बात करो अपना तुम मुकदमा की रखो हम भी शर्तें क्यों लगाते हो छोड़ो यार ओपन बैठा हूं मैं अभी भी मैं एक घंटा इस दौरान तुम आना चाहते हो नीचे आके कॉमेंट्स करो कल दो घंटे बैठूंगा जुम्मे वाले दिन इंशाल्लाह आज तुमने पच्चीस तारीख को वीडियो अपलोड की है मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं है मैंने तो पेपर आपका आउट कर दिया मुझे मेरा पेपर बताने की जरूरत नहीं है जब दिल करे छब्बीस तारीख है कल आ जाओ जुम्मे वाले दिन रात को साढ़े नौ से लेके साढ़े ग्यारह तक मैं तैयार हूँ इनशाला तैयारी तो तुम लोगों को करनी पड़ती है ना जिन्होंने फिका की किताबें पढ़ी है जिसने पिछले ऑलमोस्ट पच्चीस साल से और बिलखसूस पिछले चौदह साल से और सुन्नत को अपना ओढ़ना बिछोना बनाया हुआ है और तुम्हारे मरे हुए बुजुर्ग और जिंदा बुजुर्ग उनके सारे दलाइल फेल हो गए जिस बंदे के सामने उसे तैयारी करने की जरूरत नहीं है तो मैं सुर फातहा इतनी रवानगी के साथ नहीं आती जिस तरह मुझे कुरान सुन्नत के याद है अलहमदुल्ल तो मुझे तैयारी की जरूरत नहीं है लाओ बंदे इकट्ठे करो आ जाओ कैमरे पे भाई कल फिर मैं लाइव आऊंगा ये मैं अब जब तक लाइव सेशन मेरी जिंदगी में होंगे मैं तुम लोगों को इसी तरीके से बुलाता रहूंगा क्योंकि ये ऑफर तुमने दी थी ये मैंने नहीं ऑफर लगाई थी तुम्हें बड़ा शौक था बात करने का एक दफा सामने बिठा दो क्लिप बनाना छोड़ देगा एक दफा सामने बिठा दो सामने बिठा दो ये दोबारा क्लिप बनाने के काबिल इंशाला नहीं रहेगा लाना सामने जिसको बिठाना है आप क्यों बागा हुए? क्यों इधर उधर की बातें करता है और फिर इधर उधर की बातें करता है जो मैं बातें बीच में तुम तीन बाबों के तुम्हारे बाबों के हवाले मैंने पेश किए मुलाली का और बदरुद्दीन ऐनी का और इमाम मुनीफा का राही मोहन्नत के शिरदे जो तुम लोगों ने शिर्क डिफाइन किया उसकी रूसे और जो ने तुम लोगों को पट्टी पढ़ाई हुई है वो पेश किए हैं तो जवाब किएता क्यों है ठीक है इतने लंबे लंबे क्लिप क्लिपबाजियों से तेरी जान नहीं छूटनी ये इस चक्कर में होता है कि मैं अपनी पब्लिक को सेटिस्फाई कर लूंगा कि मैंने जवाब दे दिया कोई जवाब नहीं अब तो एक वन पॉइंट एजेंडा है सामने अच्छा, हाँ, मुफ्ती साहब तो, हाँ, उसमें कह रहे थे कि मैं पे भी बात करूंगा उनसे तो वो तो दिस्टों सारी होगी होगी तुमसे पहले अलमोहनद के बात होगी फिर तुम्हारे मामू जान के ऊपर बात होगी तुम मामू जान का दिफा करोगे हम दान का दिफा करेंगे इनशाला ठीक है ना तो तूने उसमें कहा था कि ये मेरे लिए कीदे का मसला है तो मेरे लिए बहुत बड़ा मसला है तो मैंने तेरे कहने के ऊपर मामू को बीच में डाला है तो आप उम्मत को मामू बनाना छोड़ दो जब ये सारे उसूली मामला हो जाएंगे फ्रू पे भी बात कर लेंगे वो भी तुम लोगों की तबीयत में साफ कर दूंगा अल्लाह के फदल से आज सही ना आया ना उड़ थले हो ना मैं तुम नसन देना मेरे स्टूडेंट टू एट वन टू लिख लिख के ना थोड़ी मत मार देंगे ठीक है ना अपनी मोटरसाइकिलों के नंबर लगवाएं, गाड़ियों के नंबर लगाएं, ट्रैक्टर्स के नंबर लगाएं, क्रेनों के नंबर लगाएं टू एट वन टू ये जहां से गुजरे तो इनकी काफी बिल्कुल इनको मैंने पहले बताया मैं मंगोल हूं मंगोलों ने तो आड़े सारे सूफी वे हुए जो काफिर सन अब तो अलहमदुल्ला मुसलमान हो चुके तो मेरे अंदर मंगोलों का खून है ये मंगोल अरबी में जाके मंगोल बन गया ना अरबी में काफ नहीं होती तो पाकिस्तान में सबसे ज्यादा इस वक्त आबादी के लिहाज से साढ़े चार करोड़ मुगल रह रहे हैं आबादी में सबसे बड़ा खानदान मुगल खानदान है पाकिस्तान का तो मैं मंगोल हूं हमारे अबाउ जदाद जब काफिर थे उस वक्त तुम्हारे जाली बाबे अल्लाह ने उनके जरिए पिटवाए वो अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ था तुम्हारे सूफियों के ऊपर अब हमने अलहमदुल्लाम को भूल किया काबे को मिल गए पासमा सरम खाने से अब जो तुम्हारे इधर के जाली बच गए हुए ना लुबादा उड़े हुए वो भी इन्हीं के जरिए अल्लाह ने खत्म कराया इन शहरा कटवादे कटाओ जो मर्जी करो तो आधी जी एफ आई आर कटी गई है ना पब्लिक की अदालत क्या मत तक रो गए इनकी एफ आई आर का नंबर है टू एट वन टू है इनके मरों की इनके जिंदो की इनकी कबरों के ऊपर कतबे जो लगे हुए हैं ना उसमें लिखा हुआ है कि इनकी मोर टू एट वन टू की बजह से हुई